Welcome to my channel BFG District Kotlin. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब हैरियत से होंगे। आज फिर हम हाजिर हैं मास्टर काशिफ साहब और उनकी टीम के साथ। हाँ जी मास्टर काशिफ साहब, आप और आपकी टीम कहाँ जा रही है? नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज आप देख सकते हैं कि एक मरतबा फिर हम वादी बना खूबसूरत धरती में खड़े हैं और आज हम जा रहे हैं जनाब अपनी टीम मीडिया की टीम के साथ जनाब नक्याल के दौरे पर जा रहे हैं। वहाँ पर जाकर हमने नक्याल की जो ब्लड फैमिली ग्रुप के अहदेदारान हैं उनसे हमने इंटरव्यू लेना है और उनसे काम के हवाले से हमने पूछना है कि अभी तक उन्होंने क्या वर्क किया है। दूसरा स्टूडेंट्स के हवाले से हमने जाके पूछना है कि हमारे जो तालिब इल्म हैं उनकी तालीम के हवाले से पूछना है कि वो कहाँ तक जा रही है और मुस्तक़बिल में वो क्या करना चाहते हैं। तो ये मेरी टीम साथ खड़ी है जो मेरे हर वक्त मेरे साथ रहती है, तो इनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम मिलेंगे आपको नक्याल के अंदर। तो मैं इजाज़त चाहूँगा कैमरामैन अमजाद कश्मीरी के साथ। गरीब की खातिर हम साया बने, पीर के आंसू भी पूछेंगे हम तो क्या के। Thanks for watching in this video.